झुलस रहा अतीत आज भी जिंदा है। ओ भाभी, आपके गले में क्या है? ये तो एनिवर्सरी गिफ्ट है। इससे तो सीधा मौत होगी भाई, ये शापित है। आवाज सर्विसेज यूज करना चाहते हैं। मेरे जीजा जी की बेटी पिछले साल हम सब कुछ छोड़ के इस दुनिया से चली। डर को पार करना है तो देवों की कहानी सुनो, डर को समझना है तो देवरा की कहानी सुनो। Heavy, know the